चांटा मारूंगी। अरे सुनो तो सही बेबी, चलो ना हनीमून पे चलते हैं, बहुत मजे करेंगे। अरे चुप हो जाओ नहीं तो मुंह तोड़ दूंगी। 2 बच्चे के बाप हो तुम। अरे गरम क्यों हो रही है तू, समझने की कोशिश कर, इसी बहाने एक और छुआरा हो जाएगा। नहीं चाहिए मुझे तीसरा, बच्चे 2 ही अच्छे। तो क्या दिक्कत है, एक और कर लेते हैं। अरे ज्यादा जवानी फूट रही है कि तुम्हें, कपड़े धो जाकर, आ रही हूँ मैं मार्केट जाके। भाभी जी आई लव यू, कभी छोड़कर मत जाना मुझे। छुआरे के पापा आप यहाँ क्या कर रहे हो? अरे बेबी तुम यहाँ? अच्छा मैंने हनीमून पे जाने से मना कर दिया तो पराई औरतों के साथ प्रोग्राम बना रहे हो? नहीं बेबी तुम गलत समझ रही हो। दीदी ऐसी बात नहीं है, तू बीच में मत आ सोतन, तुम घर आओ आज।